Assalamualaikum. তবে কেমন আছেন ভাইয়া, बंधु फ्रेंड? देखो ये गाड़ी है मर्सिडीज है, ये मर्सिडीज वियानो है, 2015 मॉडल है। ओके, 2015 मॉडल है मर्सिडीज वियानो। इसका चेक इंजन का लाइट आता है, इसका चेक इंजन का लाइट आता है। ओके, चेक इंजन का लाइट और ऐसा इसका लाइट आता है का। ओके, हमने का फोल्ड निकला, ये फोल्ड है गाड़ी का। ओके, ये देखिए ये सब ये फोल्ड है, गाड़ी का फोल्ड है सब। देखिए तो हाइड्रेशन स्टीयर परफॉर्मेंस Bote 00749। ओके, आईडियल, इसका आईडियल का प्रॉब्लम है, ऑक्सीजन से सर्वी हो सकता है या लीक हो सकता है। ओके, अभी हम आपको ये जब हम मुश्किल हल करेगा उस टाइम आपको बताएगा क्या पोल निकला ये पोल का। ओके, आप लोग को बता देगा ये क्या पोल आ सकता है, किस वजह से ये पोल आता है। All broken, all everything broken here. This manifold shutter here, seeing this one broken, too much air leakage. Okay, this one broken also. This one broken. This one broken also. See, this one here, all valve here, valve all broken. See here, this one broken. Here, and this one main problem here. This manifold, all need remove. This one manifold all remove. After remove, I need maybe make repair or cannot repair, need to change this manifold. This manifold need change. This here broken. Broken. Okay, can you see that the valve cover is broken? Okay, the valve cover is broken, and there is, I think there is 3 valve cover in there. See, also this one is broken. Okay, we need to open the manifold complete. Okay, when we open it, if we can repair it, okay. If we cannot repair it, we have to replace the valve. Okay, see that? Can you see that? Yeah, and also the pipes, all the pipes. See, the pipes all is broken. See? Yeah. So we need to replace it. Okay. We need to open it. We need to open complete from here. ये मैनिफोल्ड है, ये यहाँ से टूट गया, यहाँ से टूटा हुआ था, इसलिए ये हवा लीक करता था। ये हवा का जगह ये है, ये हवा का जगह है, ये हवा लीक करता था। ओके, ये हवा लीक करता था, जैसे मिसिंग करता था गाड़ी, मिसफायर करता है गाड़ी, वाइब्रेशन करता है, जैकिंग करता है। ओके, ये गाड़ियाँ महसूस जाने गाड़ियाँ, इसका बनाएगा वीडियो दे। ये देखो भाई लोग, ये कैसा है, तुम लोग अच्छा है, हम लोग कैसा है, अच्छा है ना।
ये देखो ये जगह मैनिफुल है ना, ये इंटेक मैनिफुल है। इंटेक मैनिफुल का ये जो जगह है ना, ये इधर गया, ये बेगम पालक का जगह है। बेगम पालक का जगह ये टूट गया पूरा, ये टूटा हुआ है इधर से, ये टूटा हुआ है, ये जगह से टूटा हुआ है। अभी ये पूरा ये बालक है ना, बेगम बालक, ये बेगम बालक है, ये बालक का ये जगह टूटा है। ये अभी हम लोग ये देखेगा, रिपेयरिंग कर सकते तो रिपेयरिंग करेगा, रिपेयरिंग नहीं कर सकता है तो रिपेयरिंग नहीं कर सकता है तो एक चीज़ कर देगा नया लेके आके। ये मैनिफुल है, ये सब बाल्ब है, सिलेंडर, ये सब सॉलिड है। ओके, ये सब जगह टूटा है, टूट गया, हवा का पाइप टूट गया, ये हवा वाला पाइप, ये सब कुछ टूटा हुआ है। अभी देखता हूँ रिप्लेस करके, पाइप में रिप्लेस करके ये कोशिश करेगा बनाने के लिए। बना सकता है तो बना के लगाएगा, नहीं बना सकता है तो एक चेंज कर देगा।